عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها رواه أهل السنن وصححه الألباني. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر احسان ہے کہ اس نے ہمیں اپنی دین کی سمجھ چن لیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من یرد اللہ بخیر فقیہ فی الدین, اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے اپنی دین کی سمجھ دیتا ہے. اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ یہ دین کی صحیح سمجھ ہمیں صحابہ اور سلف کے منحج پر جو ملی ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اپنی پاک زندگی کتاب و سنت کی روشنی میں اللہ کا نہیں تو عطا فرمائے. ابھی اس مسجد کے امام اور ناظم اجلاس سمجھیے حفظ اللہ وتولا, انہوں نے آپ کے سامنے میرے موضوع کی وضاحت کی. اصل میں شہر بنگلور میں الحمدللہ مجھے 10 سال رہنے کا موقع ملا ہے, تو وہاں کی ایک مسجد آل حدیث ہے. سمجھیے بنگلور کی سلفی مساجد میں 2 مسجدیں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہیں, محرک فعال رہتی ہیں. اس میں ایک ہے مسجد فرقان نیل سنٹر اور دوسری ہے مسجد ابراہیم خلیل اللہ آر ٹی نگر کی. یہ دونوں مسجدیں الحمدللہ جیسے ہمارا یہ پروگرام ریکارڈ ہو رہا ہے ان دونوں مسجدوں میں ہر پروگرام ریکارڈ بھی ہوتا ہے اور یوٹیوب چینل اپلوڈ بھی ہوتا ہے, لوگ سنتے بھی ہیں. تو لہٰذا وہیں ہمارا ایک ورک شاپ ہوا تھا, اس کا عنوان یہ تھا محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ حیات و خدمات. اب اسی کو ہم الحمدللہ ہم نے اس وقت جو ورک شاپ کیا تھا تقریباً 2 حصوں میں ہوا تھا, 4 گھنٹے ہوئے تھے. اب یہاں 2 گھنٹوں میں ہم پورا موقع سمیٹنے کی ان شاء اللہ کوشش کریں گے. معزز حاضرین, محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے ورک شاپ یا ان کی حیات و خدمات کے تعلق سے کوئی بات بھی کہی جاتی ہے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان جیسے موضوعات کو کہہ کر امت میں نعوذ باللہ انتشار پھیلایا جا رہا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان عناوین کے پیچھے یہی ہے کہ امت کو بانٹا جائے. ایسا مطلب نہیں ہے. ہم یہاں اس اجلاس کے ذریعے کسی بھی کلمہ کو با یا حق کے بھائی میں کہ اس کے دل میں نفرت پیدا کرنا یا آئین میں اربا کے خلاف کچھ کہنا ہمارا وہ مقصد نہیں ہے. ہم بتاتے ہیں مجددین کی فہرست میں ایک نام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کا آتا ہے. انہوں نے اپنے زمانے میں خصوصاً جزیرۃ العرب میں جو شرک تھا اس کو کیسے دور کیا, جب انہوں نے اپنی دعوت میں توحید کا سفر مقدم کیا تو سارے لوگ ان کی دعوت پر لبے کہتے ہوئے کیسے اٹھے, اور جب ایک داعی اور بلغ دعوت کو اپنی توحید میں مکمل طور پر سب پر ترجیح دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی نصرت کیسے اس کو حاصل ہوتی ہے ہم وہ بتانے جا رہے ہیں. اور خصوصاً اس موضوع کے انتخاب کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ پوری ہندوستان میں نہیں پورے دنیا میں سلف دعوت کے خلاف ایک بحث قائم کیا جا رہا ہے. جہاں کہیں بھی دیکھیں گے آپ, خصوصاً آپ دیکھیں طلاق ثلاثہ کے مسئلے کو سلف کو کوئی تعلق ہی نہیں. بدر الدین اجمل میں کھڑے ہو کر ایسے ایسے انداز میں ایسے بری انداز میں سلفت کے خلاف زہر آلود جملے کہے, بعد میں کہہ دیا جو ہے میں نے سبقت لسانی ہو گئی, میں نے لیٹر پیڈ پر معافی مانگ لی, یہ سب جو ہے ایسے سازشیں ہیں. تو لہٰذا سلفیت دعوت کے خلاف جو ماحول بنایا جا رہا ہے اور زہر آلود کھولا جا رہا ہے, ایسے پس منظر میں ہمیں یہ معلوم کرنا چاہیے کہ سلفی دعوت کیا ہے. کیا سلفی دعوت وہ ہے جو محمد ابن عبد الوہاب نے کیا اپنے جیب سے دی یا میں اپنے جیب سے دعوت, وہ نہیں ہے. سلفی دعوت ہوگا جس کی طرف تمام نبیوں نے دعوت دی. سلفی دعوت کا پورا خلاصہ وہ ہے جس کی طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا, صحابہ نے, تابعین نے, سلف صالحین نے, اسی مجددین کی فہرست میں محمد عبد الوہاب رحمہ اللہ کا نام آتا ہے. مجھے حاضرین یہ بات بھی ہم آپ کے سامنے وضاحت کر دینا مناسب سمجھیں گے. دنیا میں لوگ کہتے ہیں کہ امام 4. اب لوگوں نے یہ کہہ دیا کہ اہل حدیث کے امام نعوذ باللہ محمد عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ 5ویں امام کے طور پر لوگوں نے دنیا کے سامنے نام پیش کر دیا. یہ بات کئی لوگوں کو معلوم ہے اور اسی نسبت سے شاید ہم کو وہابی بھی کہا جاتا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا نام لوگوں نے دیے.
कुछ नाम ऐसे हैं जो सही हैं, हमको दिए गए हमारे मुख्तलिफ मराहिल से गुजरते हुए हमारे नाम को सही आए, कुछ नाम ऐसे हैं जो हमें समझिए मजहबत के तौर पर दिए, उसी में वहाबी का नाम भी आता है। मदरस हाजरीन, ये हदीस हमने आपके सामने पढ़ी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला हर 100 साल में एक मुजद्दिद को भेजता है जो क्या करता है, हर 100 साल में दीन के बुनियादों को मुआशरे में पुख्ता करता है। मुजद्दिद पहले कौन थे इस बारे में इख्तलाफ है, बास कहते हैं उमर इब्न अब्दुल अजीज, बास कहते हैं इमाम शाफी, बहरहाल कोई भी हो मुजद्दिद वो होता है। ये मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैहि भी इस जो है जमाने के मुजद्दिदीन में से एक है। अगर हम मौजूदा वक्त में अगर तकरीबन 20-25 साल पहले के मुजद्दिदीन की बात करें तो अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैहि मुजद्दिदीन में शुमार होते हैं। उससे पहले तो मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैहि आए। सलफी दावत के खिलाफ आज जो महास कायम किया जा रहा है, लोगों का कहना ये है, देख लोग क्या कहते हैं, मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैहि की जो किताब तौहीद है उसको सबसे पहले दुनिया से ख़त्म करो। ये किताब क्या कर रही है, नऊज़ु बिल्लाह दहशतगर्दी फैला रही है। इस किताब में एक इबारत है जिस इबारत को लेकर गैरों ने उसका गलत मतलब समझा, जिसमें उन्होंने लिखा है जो आदमी इस्लाम कबूल न करे उसका खून हलाल है। इसका माना सही था लेकिन इसको लेकर ऐसे अंदाज से ये किया गया, ऐसे मालूम होता है कि दुनिया में दहशतगर्दी फैलाने वाले असबाब में से किताब तौहीद भी खुद है। और आपको मालूम होना चाहिए अंग्रेज शेट्टी ने कहते हैं अगर तुम दुनिया से दहशतगर्दी का खात्मा करना चाहते हो तो ये वहाबियत पर पाबंदी लगाओ। इस वक्त सलफी दावत से मुताल्लिक जुड़े मस्जिदें, सलफी दावत से जुड़े मदरसे इस वक्त जो है सारी दुनिया के लिए हदफ बने हुए हैं और अल्लाह ताला की तमाम की साजिशों से मुकम्मल तौर पर हमारी हिफाजत फरमाए। हालांकि आप देखेंगे दुनिया में सलफी दावत के खिलाफ सलफी दावत का ये उसूल रहा है, क्या है, जब भी दुनिया में दहशतगर्दी उठी या सलफियों में से कुछ लोग ऐसे थे जो सही सलफी नहीं थे, नमाज की हद तक मामला की हद तक थे लेकिन इनका फिक्र खवारिज की जैसी थी, तो इन्होंने क्या किया अपने आप को सलफी कहकर इब्न तैमिया की इबारत को इधर उधर से काट काट के बता दिया कि नाउज़ुबिल्लाह ये लोग सलफी हैं। याद रखिए दाइश का सलफी दावत से कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि इस ज़माने के बारे में हम कह सकते हैं कि ये खवारिज हैं इस ज़माने के जो इराक में पैदा हुए हैं, IS जिसको कहा जाता है। मदरस हाजरीन, अब अपने मौजू में दाखिल होने से पहले तहरीक अहल हदीस ये क्या है इसकी भी मुख्तसर से हम वजाहत करना चाहेंगे, इसलिए कि जो भी आदमी किताब व सुन्नत का हामिल है आमिल है उसको चाहिए कि वो इस तहरीक अहल हदीस के बारे में जाने। आप देखते हैं दुनिया में मुख्तलिफ तंजीमें और तहरीकें हैं लेकिन ये न समझिए कि ये अहले हदीस भी एक तहरीक है, ये जमात है तंजीम ऐसी बात नहीं, ये तहरीक अहले हदीस के बारे में जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। ये कोई फ़िरका नहीं, ये कोई सियासी पार्टी नहीं, बल्कि आप देखेंगे तारीख जितनी पुरानी है सलफियों की दावत भी उतनी पुरानी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी के बारे में कहा था मेरी उम्मत में एक ऐसा ग्रोह होगा जिसको अल्लाह की मदद हासिल होते रहेंगे, मंसूरा कहा गया। बाद मरतबा इसको कहा गया अंसारुस सुन्ना, इसका और एक नाम है, इसका और एक नाम है अल मुजाहिदीन, केरला में आले रिजर्व अल मुजाहिदीन कहा जाता है। इसका मतलब जिहाद करने वाले नहीं, मतलब ये है कि ये क्या करते हैं खुराफात बिदात मुनकरा के खिलाफ जिहाद करते हैं, इसका मतलब ऐसा है अल मुजाहिदीन कहा जाता है। कभी इनको अहल हदीस कहा गया, कभी अहल सुन्ना कहा गया, अहल सुन्ना वल जमा कहा गया। अब बड़ी अजीबोगरीब बात है, अहल सुन्ना वल जमा कहने वालों को मनहज सलफ से कुछ भी लेना देना नहीं है, ये लोग तो अपने वक्त के सबसे बड़े बिदाती हैं और कहते हैं हम सुन्नी मुसलमान, अहल सुन्ना वल जमा कहा गया। इसी तरीके से इनके और कई नाम हैं। यहाँ सवाल ये है कि क्या कोई मुसलमान अपने आप को सिर्फ मुसलमान कहें या सलफी भी कह सकता है, ये सवाल बड़े बड़े उलमा से कहा गया तो लोगों ने कहा, उलमा ने जवाब दिया उसका, कहा अपने आप को मुसलमान कहने के साथ साथ सलफी कहने में कोई हर्ज नहीं, क्यों, इसलिए कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कोई दूसरा जमात नहीं थी,
ठीक है, हो सम्मा को मुस्लिमीन, उसने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा है, लेकिन जब गुमराह फिरके पैदा हो गए उन तमाम से बरात का और बेजरगी का इजहार करने के लिए ये लफ्ज लाया गया सलफियत का। और सलफियत का मतलब ये नहीं कि हम सिर्फ नमाज में रोजे ज़कात में जो है सलफ की जो है इंतसार हो जाए उनकी तबा कराए, नहीं, जिंदगी के तमाम पहलुओं में उनकी इतबा करना, उनके नक्श कदम पर करना, यही सलफियत है। आज हम देखते हैं नमाज से कुछ मसाइल हमने ले लिए, रोज़ा ज़कात के मसाइल कुछ ले लिए, और ना तो आज हदीसों को सही मनाज सलफ का हमें अभी मालूम नहीं। जैसे अहनाम को अपनी हलफियत का सही पता नहीं है, वैसे आज सलफियों को अपनी सलफियत का भी पता नहीं, जानना चाहिए। जैसे हमारे बाप दादे सलफ थे, हम सलफियों हो गए, उसी बात नहीं है, बल्कि हमको इल्म हासिल करना चाहिए। इन जैसे वर्कशॉप में अगर आप हाजिर होंगे आपको मालूम होगा कि सलफियत क्या है। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस रास्ते पर चले, उस रास्ते के ऊपर जो भी चलेगा, जैसे सहाबा इकराम थे, ताबईन थे, तबे ताबईन थे, इन तमाम को सलफी कहा जाएगा। मोहतरम हाज़रीन, अब सवाल ये है कि मुल्क हिंदुस्तान में तारीख अहले हदीस का आगाज कब से हुआ, जिस मुल्क में रहते हैं हम, जैसे सलफियत तो रसूल सल्लम के ज़माने से रही। अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, क्या तुम जानते हो कि नजात पाने वाली जमात कौन सी है, नजात पाने वाली जमात? तो वो कहने लगे, मैं तो समझता हूँ कि अहले हदीस के अलावा और कोई नहीं, तो सहाबा के मनहज पर चलने वाली ये जमात। तो ये अहले हदीस मुल्क हिंदुस्तान में कब से आई, यह हमें जानना चाहिए तारीख। उलमा लिखते हैं 1905 यानी आज़ादी से भी पहले मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह ने इसकी बुनियाद डाली थी 1905 1906। अब तारीख याद रखें, इन दोनों सालों में तारीख अहले हदीस की बुनियाद डाली गई। तो लिहाजा हिंदुस्तान में सलफियत की बुनियाद की तारीख ये है, वरना तो दुनिया में सलफियत की तारीख उतनी पुरानी है जितने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पुरानी है। मोहतरम हाज़रीन, इस मुल्क हिंदुस्तान पर अहले हदीसों के बड़े एहसान थे जिसको भुला नहीं सकते। क्या क्या एहसानात हैं? एक एहसान तो ये, अंग्रेज़ों को यहाँ से भगाने के लिए अहले हदीसों ने जितनी कुर्बानी किसी और में दी कुर्बानियाँ। तारा चंद एक मौर्रिख है, वो एक जगह लिखता है, अगर हम हिंदुस्तान की तारीख आज़ादी से अहले हदीसों के हिस्से को निकाल दें, हिंदुस्तान की आज़ादी की तारीख जो है नाकिस इनकम्प्लीट हो जाए इतना जो है। और ख़ुद बिहार के उलमाए साजिदपुर की इतनी कुर्बानियाँ हैं, शायद इतनी कुर्बानी किसी और ने नहीं दी, तो जिनकी आज़ादी में अहले हदीसों का बड़ा अपना किरदार रहा है। और इसका एतराफ़ खुद जवाहरलाल नेहरू ने बिहार में किया था, हिंदुस्तान का पहले वज़ीर आज़म, उसने खुद कहा था कि हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों में सबसे अहले हदीस और सलफियों ने बढ़ चढ़ कर जो है हिस्सा लिया है। इसी तरीके से इस सरजमीन हिंदुस्तान पर दूसरा बड़ा एहसान अहले हदीसों का, उसने हदीस को सिर्फ बरकत के लिए नहीं, अमल की नीयत से पढ़ने का बीज बोया हिंदुस्तान में। बुखारी बरकत के लिए पढ़ाई जाती थी, मुस्लिम बरकत के लिए पढ़ाई जाती थी, लेकिन यहाँ हिंदुस्तानियों पर, सरजमीन हिंदुस्तान पर एहसान अहले हदीसों का ये है कि यहाँ इन्होंने हदीस पर अमल करने का जज्बा बताया। मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े आलिम दीन थे, उन्होंने हदीस पढ़ा पढ़ाया और बताया कि ये हमारे हिदायत का असल चश्मा है। इसी तरीके से इस सरजमीन पर दावती इसे अहले हदीसों का और एक एहसान है, वो क्या है? बताया कि अइमा अरबा का क्या मकाम है, तकलीद का क्या मतलब, इत्तिबा का क्या मतलब, किताब और सुन्नत हमारे लिए असल में हिदायत का सर चश्मा है, उसकी बारह तस्दीक को तस्लीम करते हुए ज़िंदगी गुजारना चाहिए, माहौल पैदा किया अहले हदीसों ने हिंदुस्तान में, दावती मिजाज पैदा किया। और इस सरजमीन पर अहले हदीसों का और एक बड़ा एहसान, ये यहाँ हमारे जो सलफ रहते थे इस सरजमीन पर, जहाँ उन्होंने दावतें दी गैरों को, वहाँ अपने अखलाक से लोगों का दिल भी जीता। सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह के ऐसे ऐसे वाकयात हैं, अगर आप बताएं तो बहुत साथ नहीं देगा। मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी काफिर था, लेकिन सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह ऐसे मुनाज़िर इस्लाम और फातह कादियान थे, जब भी बीमार होता उसकी इयादत करने जाते थे, ये उनके अखलाक है। मेरा हाल हम आगे बढ़ते हैं। अभी इसी तरीके से इस सरजमीन पर बहुत ज़्यादा मेहनत की आ रही सुलमा ने, देखेंगे आप सिद्दीक़ हसन खान रहमतुल्लाह, ये भोपाल के थे, ये इनके बारे में आता है कि एक वक्त ऐसा था
अपने पैसों से, अपने बीवी के पैसों से सही बुखारी को शाया किया और हर एक घर के दरवाजे पर मार मार के सही बुखारी का नुस्खा पहुँचा देते। ये हमारे सलफ की मिसालें ही सुन के हिंदुस्तान आज हम जरूरी है कि हम अपने रोजन रोशन माजी को याद करें और हम इस वक्त उसके मुअत्तल की तरह मत हो जाएं कि हम सिर्फ प्रोग्राम करते रहे, इल्म हासिल करें। सबसे ज्यादा हमें आज हमारे खुद शहर हैदराबाद के रहने वाले अलीसों को बहुत जरूरत है और खुद सारे सलफिया को भी जरूरत है कि हम प्रोग्राम सुनने, जुमे का खुतबा सुन, इल्म हासिल करने के लिए जिंदगी गुजारें। और आज के इस पुरफिकर दौर में अगर कोई चीज़ हमको बचा सकती है तो वो दो चीज़ें, एक तो ये है कि हम इल्म हासिल करें, नौजवान को हम कहना चाह रहे हैं इल्म हासिल करें। दूसरी चीज़ ये है फितनों से बचाने के लिए उलमा से हमारा अपना ताल्लुक हो। किसी भी मसले में अगर आपको रहनुमाई हासिल करना है उलमा से जुड़ जाओ। ये ब्रदर्स या फला फला जिन लोगों का मुताल अच्छा है उन लोगों से जुड़ेंगे, दीन की सही समझ नहीं मिलेगी आपको। हो सकता है वो अपने दायरे कार में अपने बड़े जंगल में कितने अच्छे क्यों ना होंगे, लेकिन उम्मत को सारे उलमा की जो ज्यादा मिलेगी उसका जो फायदा होगा वो आपको उन लोगों से नहीं होगा। लिहाजा इन दोनों चीज़ों की तरफ तवज्जो देने की कोशिश करें। मुद्दत हाजरीन, अब आते हैं मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह के सीरत पे। मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक बनू तमीम कबीले से था। बनू तमीम उनको कहते हैं अत-तमीमी। 1115 हिजरी में जो है इनकी पैदाइश हुई है। हम्बल ख़ानदान से इनका ताल्लुक था। इनके वालिद और इनके पहले जो ये थे तमाम जो है हम्बली थे। आले मुशरिफ से इनका ताल्लुक था। बनू तमीम कबीले से इसका ताल्लुक था। तो यहाँ एक बात सुनिए, बनू तमीम का जो कबीला है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कबीले से बड़ी मोहब्बत करते थे। आपने एक मौके पर फरमाया था मैं तीन चीज़ों की वजह से बनू तमीम से मोहब्बत करता हूँ, इसलिए कि मेरी उम्मत में से बनू तमीम का वो तबका और कबीला है जो दज्जाल के ऊपर सबसे भारी रहेगा। अल्लाह ताला ने इस खानदान से मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह को निकाला जिन्होंने बिदअत व खुराफात से मुकम्मल तौर पर जिहाद करके सारे जज़ीरतुल अरब को वैसे बनाया जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था। और अल्लाह की शान देखिए, इनका नाम भी मोहम्मद, हमारे नबी का नाम भी मोहम्मद है, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह है, यह मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह है। अल्लाह ने निकाला और बनू तमीम ये ऐसा कबीला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि दज्जाल के लिए मेरी उम्मत में सबसे भारी इसी कबीले के लोग होंगे। एक बात तो यहाँ और एक बात आपने फरमाई बनू तमीम को गाली मत दो, कितनी बड़ी बात। अगर हम मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह को गाली देते हैं तो या हदीस की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आपने कहा गाली मत दो। और थोड़ा और आगे जाएंगे तो अल्लाह के नबी ने फरमाया बनू तमीम के कबीले से तो मोहब्बत करो। ये तीन बातें हो गई। उससे हटकर अगर हम आपको बताएं तो आपको ये ताज्जुब भी होगा, अगर मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह का जो नसब है अगर वो देखते हैं तो सीधा जाकर हजरत इस्माइल की औलाद से मिल जाता है जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे। तो लिहाजा नाम में मुनासबत, काम में मुनासबत, दावत में मुनासबत, कबीले में मुनासबत, यहाँ तक कि ये मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो औलाद इस्माइल से थे उससे जाकर मिल जाते हैं। तालीम कहाँ हासिल की वो जानकर ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। बहरहाल अरब में एक तालीम और तरबियत का बड़ा अनोखा नदी जो है अंदाज है वो हिंदुस्तान में नहीं। सबसे पहले बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाना चाहिए। सलफ की ज़िंदगी को पढ़कर देखो सबसे पहले इनके बारे में आता है हाफिज़ कुरान फ़ी सग़री सिन्नी, बचपन में इन्होंने कुरान याद किया। अपने बच्चों को कुरान पढ़ाओ, याद करो, हाफिज़ कुरान बनाओ, उसके बाद दुनिया में इंजीनियर डॉक्टर जो चाहे बनाओ। आप याद रखिए कुरान जिसके सीने में आ गया दुनिया का हर इल्म उसके लिए आसान, और जिसके सीने में कुरान आ गया समझ जाइए वो कभी दीन से भटकेगा नहीं। अल्लाह अकबर, लोगों ने कितनी कितनी बातें लिखी हैं, अगर तुम कुरान को लोगों के सीनों में बसा लो हाफिज़ कुरान बन जाओ दुनिया का हर इल्म तुम्हारे लिए आसान। आप देखें मदरसे में पढ़ने वाले जो तलबा होते हैं फारिग होने के बाद बड़ी बड़ी डिग्रियाँ लेते हैं लेकिन उनके सब आसान होता, क्यों? इसलिए कुरान के सीने में इन्होंने कुरान याद किया। उसके बाद जो है फिर पढ़ी इमाम अहमद की और
इनकी जो जहन बना इनका, इनके जहन बनने में दो बड़े शख्सों का बड़ा अहम किरदार है। ये बचपन ही से इमाम इब्ने तैमिया और इमाम इब्ने कय्यिम, ये दोनों ऐसे उस्ताद शागिर्द हैं शायद अब तक ऐसे उस्ताद शागिर्द दुनिया में पैदा नहीं हुए। ये सलफी के दो बड़े अजीम सुजून हैं जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी सलफी दावत की तबलीग के लिए जो है वक्त कर दी थी जिंदगी। और अल्लामा इब्ने तैमिया की जिंदगी से शायद उनके इंसानात को उम्मत भी चुकाई है। बगैर शादी किए तकरीबन 36 जिल्दों में इनके मजमू फतावा इब्ने तैमिया। जब जेल में थे तो इनके बारे में आता है कि इन्होंने जेल में 80 मरतबा कुरान खत्म किया था। ये वो इब्ने तैमिया हैं जिनकी किताबें सलफी दावत के लिए रहनुमा उसूल देती हैं। और इन दोनों उलमा ने मिलकर एक बहुत दो बड़े काम किए, एक तो दुनिया को बताया कि सलफी दावत क्या है, दूसरा काम क्या किया, सलफी दावत पर जो आंच आए उसको हटाया। अगर दुनिया में हम और आप सलफी दावत पर जो आंच आती है, जो एतराज आता है उसको हटाना चाहते हैं, उनकी किताबें पढ़ो, कभी अखलाक के दायरे से नहीं निकलते, कभी जो है हल्की जबान इस्तेमाल नहीं करते, अच्छे अंदाज से हिकमत से मुशफिकाना नासिहाना पहलुओं तक मुकम्मल तौर पर लोगों को रद्द करते थे। आज हम देखते हैं उलमा को रद्द करना होता है तो क्या करते हैं, इल्मी अंदाज से रद्द नहीं होता, छिछोरा अंदाज होता है। तो लिहाजा ये इन दोनों के रद्द को देखो, रद्द भी इल्मी अंदाज का अखलाक किरदार के दायरे में रहकर बड़े बेहतरीन अंदाज से जो है रद्द करते थे। इसी तरीके से इनके अंदर कुरान समझने और इल्मे तिब और फिक्र में बड़ी महारत थी, इल्मे हदीस पर इनको काफ़ी अबूर था। और इनकी ज़िंदगी जो शुरू हुई वहाँ इन्होंने देखा तौहीद है साथ में शिर्क भी है। इनकी ज़िंदगी का अज़्म बन गया कि मैं जब तक रहूँगा तौहीद की तरफ बुलाता रहूँगा और शिर्क से उम्मत को रोकने की कोशिश करूँगा। मोहतरम हाज़रीन, ये मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह हैं, ये इल्म हासिल करने के लिए बहुत जगह गए, कभी बसरा गए, कभी मदीना, कभी मक्का, कभी अक्सा और बहुत जगह गए, लेकिन शाम जाने के इरादा किया मगर नहीं जा सके। इन तमाम जगहों में जाकर इन्होंने बहुत से हज़ारों मशायख से इन्होंने किताबें पढ़ी। इनके मशायख कौन, या देखिए बड़े तामील की बात है, मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह के सबसे बड़े शेख उनके वालिद थे, उनके वालिद खुद। आज हमारा हाल यह है कि हम अपने बच्चों को कुरान नहीं पढ़ा सकते। पहले ज़माने में ऐसा होता था, ऐसा आलिमुद्दीन अपने बच्चे को भी आलिम बनाता था, उनके मशायख का जिक्र शुरू होता है तो सबसे पहले उनके वालिद का नाम आता है, उनके वालिद ने उनकी तरबियत की, उलमाए हरमैन से पढ़ा, बहरहाल नजद में, हिजाज में, मदीने में मुख्तलिफ अंदाज से जो है मुकम्मल तौर पर उन्होंने तालीम हासिल की और अक्सा में भी गए और कई जगह इन्होंने तालीम हासिल करने की कोशिश की। एक तो इनके असातिज़ा हैं, शागिर्द कितने हैं, बहुत शागिर्द हैं। बाज़ उलमा ने तो लिखा कि इनके अपने ज़माने में 200 से ज़्यादा शागिर्द पैदा हुए इनके, और शागिर्द हुए तो ऐसे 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 शागिर्द इन्होंने पैदा किए जब जो मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के बाद अरब में काजी बने। और आज सऊदी अरब की जब बात करते हैं तो वहाँ अगर कोई काजी बनता है सऊदी का तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह के ख़ानदान का, उसे कहते हैं आलू शेख। लेकिन इससे अल्लामा बिन बाज़ मुस्तस्ना है। आप देखेंगे अल्लामा बिन बाज़ रहमतुल्लाह का तो उस ख़ानदान से नहीं था, लेकिन अपनी इल्मी सलाहियत और अपने अखलाक व किरदार से ऐसे लोगों का दिल जीता, कई साल तक वो जो है सऊदी अरब के मुफ्ती रहे, आज भी सऊदी अरब के मुफ्ती हैं अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला आलू शेख। देखिए आलू शेख का मतलब अब्दुल वहाब के ख़ानदान से। और उसी तरीके से वहाँ के जो वज़ीर तालीम हैं वो भी जो है अब्दुल लतीफ़ अल शेख, वो भी उसी ख़ानदान के हैं। बहरहाल आज भी अरब में मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की जो दावती कोशिशें हैं, इतने 200 साल गुजरने के बावजूद भी आज तक वो असरात सऊदी अरब में बाकी, उनकी दावती कोशिशों की। अच्छा, मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह ने किताबें लिखी, कई किताबें लिखी, कभी अकीदे पर लिखा, कभी सीरत पर लिखा, कभी फिक्र पर लिखा। लेकिन हम आपको एक बात बताते हैं, आप अपना ज़हन में रखिए, ये हनफी, शाफी, हम्बली, मालिकी, इन चारों मज़ाहिब में फिक्र पर बहुत ज़्यादा खिदमत हुई, खुदूसन अबू हनीफा रहिमहुल्लाह के शागिर्दों में फिक्र पर बड़ा काम किया इन्होंने, फिक्र पर, ये जिजिया क्या, टैक्स क्या, सारी चीज़ें मसाइल पर। लेकिन इन तमाम चारों अइमा में अगर किसी ने अकीदे पर ज़्यादा काम किया तो वह हम्बली मसलक है, यह आपको मानना पड़ेगा।
حنبلی مسلک نے عقیدے کے بعد میں بڑی خدمت کی، اور آج بھی حنبلی علماء اس جو ہے عقیدے کے بعد میں کتابیں لکھتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں۔ لہٰذا محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی کتاب التوحید، انشاءاللہ اس کا ذکر آگے آئے گا۔ کتاب التوحید کیوں لکھی انہوں نے؟ اسی طریقے سے 1100 تقریباً 26 کے پیدائش کے بعد 1206 میں ان کا انتقال ہوا۔ کہتے ہیں کہ 92 سال ان کی عمر تھی انتقال کے وقت۔ بہرحال یہ مختصر سی تمہید کے بعد ہم آپ کے سامنے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی کا خلاصہ تین چیزوں میں اگر ہم سمیٹ دیتے ہیں، پوری زندگی انہوں نے سلفی دعوت کے لیے وقف کر دی، دوسری چیز ہمیشہ اپنے اندر دین غیرت اور حمیت پیدا کی انہوں نے، تیسرا یہ ہے کہ اپنی دعوت میں مکمل طور پر توحید کا سب پر قدم رکھا۔ مدثرین محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ جب دعوت توحید لے کر اٹھے عرب میں، تو اس وقت عرب کا ماحول کیسا وہ بھی ہمیں سمجھنا چاہیے۔ اس وقت اٹھے، اب دیکھیے میں آپ کے سامنے تفریح کر رہا ہوں، حیدرآباد کا ماحول کیسے، اسی ماحول کے حساب سے مجھے بات کرنا چاہیے، آپ کو سننا چاہیے۔ یہ شیخ محمد جب اٹھے تو عرب کا ماحول کیسے تھا؟ ہم سمجھتے ہیں کہ عرب کا ماحول بڑا خراب تھا، جیسے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنے کتاب حجت اللہ البالغہ میں لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نبی کب بھیجتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نبی بیکار نہیں بھیجتا، کب بھیجتا ہے؟ جب انسانیت حد سے زیادہ بگڑتی اور لوگ ہدایت کے اتنے پیاسے ہو جاتے ہیں، اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے اور اللہ تعالیٰ نبیوں کو بھیجتا ہے۔ دیکھو عیسیٰ علیہ السلام کو، عیسیٰ علیہ السلام کے 600 سال تک دنیا میں رسول نہیں آئے، 6 سال تک دنیا میں بگاڑ آیا، شرک آیا، دنیا نشے و فراز سے گزری اور دنیا ہدایت کی پیاسی ہو گئی، اللہ کی رحمت کو جوش آیا، اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبوس فرمایا۔ اللہ ایسے نہیں بھیجتا رسول، جب دیکھتا ہے ہدایت کی پیاسی تب دیکھتا ہے۔ آپ دیکھیے ہمیں آپ کے سامنے تفریح کر رہا ہوں، آپ کے چہروں کو دیکھ کر اگر آپ سننے کی کیفیت ہے مجھے بولنے مزہ آتا ہے، اگر آپ نہیں سن سکتے میں بول نہیں سکتا، مگر سینے بند کر نہیں سکتا۔ تو یار اسی طریقے سے اللہ کے یہ محمد عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ جس وقت آئے تھے عرب میں بڑا عجیب ماحول تھا۔ آپ جانتے ہیں محمد عبد الوہاب رحمۃ اللہ کی کتاب لکھی ہے مسعود عالم ندوی نے، اس کا نام خود ایسا ہے محمد ابن عبد الوہاب، تاریخ کا ایک مظلوم اور بدنام مسلم، یہ کتاب عربی میں ہے اور جب عربی میں لکھی گئی عرب لوگوں نے اس کتاب کو اتنا پسند کیا، عربی زبان میں ترجمہ کرنے کی ضروری پڑی کتاب۔ اور محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت اگر آپ پڑھنا چاہیں گے، ان کی دعوت کے خلاف جو سازشیں ہوئیں اگر وہ پڑھنا، ان کتابوں میں کتاب بڑا اہم درجہ رکھتی ہے، آپ اس کتاب کا مطالعہ کرنے کی کوشش کریں۔ مدرسہ حاضرین شیخ محمد جب دعوت لے کر اٹھے تھے، ساری دنیا کا ماحول کیا تھا؟ عرب کا ماحول نہیں تھا، ساری دنیا کا ماحول دیکھیے، ہندوستان میں مغل حکومت تھی۔ جب محمد رحمہ اللہ عرب میں دعوت توحید دے کر اٹھے تو ہندوستان میں مولیا سلطنت کا دورہ تھا، عبد اکبر جس نے دین الہی کے نام سے نیا فتنہ اٹھایا اور اسلام کی جو ہے تصویر کو مس کرنے کی کوشش کی، اور صوف تصوف اور شیعہ کو بہت زیادہ ان ملوک و سلاطین اور عمرا نے ہندوستان میں بہت زیادہ پھیلایا۔ یہ ہندوستان کا ماحول ہے، مغرب میں بھی صوفیوں کی حکومت تھی، افریقہ میں بدعتی اور صوفی تھے، ایشیا اور چین میں بدھوں کی حکومت تھی، انڈونیشیا میں تصوف کا غالب تھا، یہاں تک کہ ہر جگہ خرافات جاہلیت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے عرب کا جو ماحول تھا سمجھے ساری دنیا کا ماحول وہ تھا۔ ساری دنیا کو ایک ایسے عظیم مجدد کی ضرورت تھی جو اس جزیرت العرب ہی نہیں بلکہ ساری دنیا میں جو غلط چیزیں ان تمام کو مکمل طور پر یہ کر سکے۔ اور خصوصاً اگر آپ عرب کا مطالعہ کریں گے، جب محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ دعوت دے کر اٹھے نا، اس وقت عرب کا ماحول کیا تھا؟ وہاں سلطنت عثمانیہ جو ترکی کے تھے، مسلکاً حنفی تھے لیکن ان کے اندر خرافات بدعات منکرات قدم قدم پر تھے۔ انہوں نے بقیع اور مکے کے قبرستانوں پر بڑے بڑے گنبد بنا دیے تھے۔ مدینے کی پرانی تصویریں دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا ایک وقت وہ آیا بقیع کے قبرستان میں مردوں کو دفن کرنا مشکل ہو گیا تھا، اتنا مشکل ہو گیا تھا۔
अल्लाह तबारक व तआला ने जो है मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह को उठाया। वहाँ वहाँ होता क्या था, ज़ैद इब्न खत्ताब की कब्र की पूजा होती थी, खजूर के दरख्तों को पूजा जाता था, मैमूना की कब्र को पूजा जाता था, खदीजा की कब्र, ये इब्न अब्बास की कब्र, जैसे हिंदुस्तान में ऐसा माहौल है ना, ऐसा माहौल पूरे अरब का बन गया था। हालांकि अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह ने शिर्क को अरब से निकाल दिया, लेकिन सल्तनत उस्मानिया के इन अय्याम में पूरे जज़ीरतुल अरब को शिर्क की आमद का बना दिया था। ये उठे यमन, इराक, हर जगह आफ़री शिया सब थे, लेकिन इन तमाम में उठकर मुकम्मल तौर पर इन्होंने क्या किया, अकीदे तौहीद को लोगों के सामने पेश किया। बहुसलमा ये कहते हैं, आठवीं सदी हजरी के इख्तिताम पर दीन अपने इसको पहुंच चुका था, लोग अपने बाप दादा के रास्ते पर चल रहे थे, बल्कि बाद लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया था कि ऐसे वक्त में जबकि अकीदे तौहीद कमज़ोर हो चुका है अरब में, हम मुसलमानों का ज़बान आना शुरू हो गया है, इसके बाद कभी मुसलमान सर नहीं उठाएंगे और कभी उनको दुनिया में क्या नहीं होगी, उरूज नहीं मिलेगा। ताबीज घंटे फकीर और हर तरह की फुलानी अकीदे में ये हो गई और मकामात मुकद्दसा बदामालियों का मरकज बन गए, फिर जुमला इस्लाम की जान निकल गई। ये अल्फाज है किताबों में, अगर मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह ना आते तो जज़ीरतुल अरब से शिर्क को मिटाना बड़ा मुश्किल हो जाता। मौजूद हाज़रीन, ये तो था अरब का माहौल जब मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह दावत लेकर उठे थे। यहाँ एक चीज तरफ इशारा करना जरूरी समझना हुई है कि लफ्ज़ वहाबी ये क्या है, हमको क्यों कहा जाता है। इस ताल्लुक से दो चीज़ें उलमा ने लिखी हैं। बास कहते हैं कि इन्होंने अकीदे तौहीद को लेकर उठा था, एक आले हदीस की दावत भी अकीदे तौहीद की दावत होती है, इसलिए वहाबी कह दिया गया है, शायद तारीख के तौर पर कहा गया वहाबी। लेकिन आप देखते हैं कि ये गैर मुखल्लिदों की तरफ से हमको जो मुखल्लिदीन की तरफ से हमको जो ताना वहाबी का, ये वहाबी हम समझते हैं या मदद नहीं या मजम्मत है सर। और बाज़ लोगों ने इस लफ्ज़ के पीछे और एक चीज़ बयान की, वो क्या है, मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की तरफ नस्बत करके कहें वहाबी कोई गलत बात नहीं है, लेकिन अब्दुल वहाब नाम का एक खारिजी भी था, अगर उसकी तरफ नस्बत करके कहा जाए तो नौज़ुबिल्लाह पूरी सलेबी दावत पर इल्ज़ाम आ गई खवारिज, या इसी तरह पहुँच देने की ज़रूरत है। हम कभी अपने आप को वहाबी न कहें, अगर कोई कहे तो उसको न दोहराए, बल्कि सलेबी दावत कहें और किताब व सुन्नत के मनाज को मुकम्मल तौर पर अपनाएं। मौज़ नाज़रीन, एक बात आपके सामने नकल करते हैं, क्या है वो, ये मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह की दावत अजयत में क्या थी, अहले हदीस जानते हैं इसी दावत क्या दावत थी, क्या तौहीद थी, क्या उन्होंने सर दुनिया को अपना दुश्मन बना दिया था, किसकी तरफ बुलाया, क्या अपने तरफ से कोई तरीका ईजाद किया, हम उसको बताते हैं। साले फौजान हबीबुल्लाह के इसमें मुहाज़रा है, उस मुहाज़रे का निचोड़ हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। शेख की दावत का जो उसूल था वो तकरीबन कितने उसूल हैं, 5-6 उसूल हैं, यहाँ हमने लिखा है उसको। सबसे पहला उसूल जो अपनी किताब में बयान करते हैं, वो कहते हैं हमारा मजहब दीन इस्लाम, जो भी आदमी इस्लाम के अलावा दूसरे दीन को अपनाएगा वो मिनल खासिरीन हो जाएगा, नुकसान उठाने वाला होगा। मैं यह बताते इस्लाम दीन फलिनसरीन कहा, हमारा मजहब इस्लाम, हम अपने ज़िंदगी के हर मसले को इस्लाम की तालीमा के रोशनी में हल कर रहे हैं, पहला उसूल। दूसरा उसूल कहा, हम लोगों को अकीदे तौहीद की तरफ दावत देते हैं, शिर्क से लोगों को दूर करते हैं। कहा कुल हादी सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मनित्तबअनी, और अकीदे तौहीद का सबसे बेहतरीन काम दुनिया की सबसे बेहतरीन जगह मस्जिद से होगा, जिसे कहा وأن المساجد لله, या देखिए मस्जिद तौहीद का मरकज है, मस्जिदों में शिर्क नहीं, मस्जिदें तौहीद का मरकज होती है, अमन का मरकज होती हैं। जो लोग तौहीद का रास्ता छोड़कर शिर्क की तरफ जा रहे हैं उनकी हिदायत का सामान इसी मस्जिद से होता है। इसी तरीके से अपनी दावत का तीसरा उसूल बयान करके कहते हैं, जैसे हर नबी ने अपने कौम को शिर्क से बचाया, हम भी शिर्क से बचाना चाहते हैं। क्यों, इसलिए कि जो बंदा शिर्क करके मर जाए अल्लाह ताला उस पर जन्नत को हराम करा देंगे। कहा इन्नहु मन युश्रिक बिल्लाहि फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहि अल-जन्नत, और सूरह अन'आम में कहा वलौ अशरकू लहबित अन्हुम मा कानू यअमलून, सूरह ज़ुमर में कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप भी शिर्क करना आपके सारे अमल तबाह व बर्बाद हो जाएंगे। इसी तरीके से अपनी
دعوت کے اصول میں اصول یہ دیا کہ ہم ساری دنیا کے لوگوں کے سامنے اسلام کو پیش کرتے ہیں، توحید کو پیش کرتے ہیں، اگر انہوں نے ہماری دعوت کو قبول کر لیا تو صحیح ہے، ورنہ ہم آگے جو ہے ان کے سامنے اپنی دعوت کو پیش کریں گے۔ اور اپنی دعوت کو اصول بیان کرتے ہوئے بھی کہا ہم کتاب و سنت کی بالا گردی کو تسلیم کرتے ہیں۔ کیا مطلب؟ اگر ہمارے پاس کوئی مسئلہ آیا سب سے پہلے قرآن میں دیکھتے ہیں، اگر ہمارے پاس کوئی مسئلہ حدیث میں دیکھتے ہیں، ہمارے لیے ہدایت کے دو سر چشمے ہیں۔ اور ایک بات یہاں دیکھیے، عموماً اہل حدیثوں کو اور سلفیوں کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ یہ ائمہ کا دشمن ہے، یہاں دیکھیے کیسی وضاحت کرتے ہیں، ہم ائمہ اربعہ کی ان باتوں کو مانتے ہیں جو قرآن حدیث کے موافق ہیں۔ امام احمد کی بات کو ہم مانتے ہیں جب قرآن کے موافق آتی ہے، اور یاد رکھیے ہم سلف میں سے کسی کو گالی نہیں دیتے، ہم آپ کو نصیحت کرتے ہیں۔ دوسرا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو برا بلا مت کہو، وہ چاروں ائمہ میں تابعی ہیں، وہ بقیہ تین تبع تابعین ہیں۔ ہو ایسا ہوا ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے شاگردوں میں اور ان کے متبعین میں غلطیاں پیدا ہوئیں، ان متبعین کی غلطیوں کو دیکھ کر ابو حنیفہ کو نعوذ باللہ برا بلا کہنا یہ منہج سلف نہیں ہے۔ اور جب بھی ابو حنیفہ کا نام آئے تو اپنا چہرہ بنا لینا اور یہ کہنا کہ ابو حنیفہ جو ہے حدیث میں مفلس ہیں، اس طرح کی چیزیں جو ہے کرنے سے آپ مکمل طور پر اپنے آپ کو روکیں۔ دیکھیے علماء کی سوچ کیسے ہوتی ہے، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فقیہ تھے، محدث نہیں تھے، یہ بات تو آپ کی جگہ ہے، لیکن حدیث کے باب میں اگر آپ ان کو چھاننے کی کوشش کریں گے تو حدیث میں وہ بڑا محتاط انداز سے رہتے تھے، عراق میں رہتے تھے اور حدیث تھی مدینہ میں، اور اس زمانے میں حدیثیں پھیلنا بہت شروع ہو گیا۔ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کو زیادہ اس لیے نہیں لیا، ان کو معلوم نہیں ہوتا تھا کہ کون سی حدیث صحیح ہے کون سی گھڑی ہوئی ہے، اسی لیے انہوں نے اپنے آپ کو اس سے دور کر لیا تھا۔ تو ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے تعلق سے محتاط انداز سے کرنا چاہیے۔ اس کی شخصیت کیسی ہے، بعض لوگوں نے ان کی ذات میں ایسے غلو کیا تو اٹھا کر ان کو صحابہ سے اونچا بنا دیا، بعض لوگوں نے گرایا تو نعوذ باللہ امامت کا درجہ بھی نہیں دیا۔ یہ دونوں زاویہ نگاہ غلط ہیں۔ کہو وہ ائمہ میں سے ایک امام ہے، اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کرے، بڑے بڑے بہترین اخلاق والے، ہم کیا بتائیں۔ اور ابھی ابن حبیبہ بصرہ کا والی ہے، ایک دن ابو حنیفہ کو بلا کر کہتا ہے کہ ہم تم کو بصرے کا والی بنانا چاہتے ہیں، اگر آج کل کوئی انسان عالم ہوتا تو کہتا ہے میں پہلے بن جاتا ہوں۔ ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی سیرت کیا، انہوں نے کہا مجھے بصرے کی ولایت نہیں چاہیے، اگر میں چاہوں تو جیل کی صلاح میں دیکھنا پسند کروں گا، مجھے ولایت نہیں چاہیے۔ اپنی پوری زندگی میں کسی بادشاہ کا کوئی جو ہے تحفہ قبول نہیں کیا، بڑے خوددار تھے، تجارت کرتے تھے۔ یہ الگ بات ہے کہ امام ہونے کے ناطے غلطی ہوئی، لیکن بات یاد رکھیں اشتہار کرتے ہوئے ابو حنیفہ سے غلطی ہوئی، اللہ اس کا بھی اجر دے گا۔ اگر دو اگر بات صحیح ہے تو دو اجر ملیں گے، اگر غلطی ہوئی تو ایک اجر ملے گا۔ تو لہٰذا ہم آپ لوگوں نصیحت کرتے ہیں، ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو گالی مت دو، برا بھلا مت کہو، اور اپنی ٹوٹی پھوٹی نیکیاں ان کو گالی دے کر اپنی آخرت کو برباد مت کرو۔ بڑی اہم بات ہے ہم آپ کو جو کہنا چاہتے ہیں، ورنہ عموماً تو اہل حدیث کے نوجوان ایک دو چیزیں جان لیتے ہیں، ابو حنیفہ ایسے بولتے نہیں، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر کرو، ان کی ملاقات چھ صحابہ سے ثابت ہے ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی۔ تو ہم وہ چیز بولنا چاہتے تھے، علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ تھا، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حدیث کو کم پہنچی ان کو، لہٰذا حدیث کے بارے میں علماء کے اقوال لا کے شائع کرنا چاہتے تھے۔ علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا گیا کہ امام ابو حنیفہ کا درجہ حدیث میں یہ ہے، علماء کے اقوال یہ شائع پرنٹ کرنا کیا یہ؟ علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اس وقت امت کو اس کی ضرورت نہیں، مطلب ضرورت نہیں، ابو حنیفہ محدث تھے، اگر اس کے بارے میں بحث کر کے مجھے آپ کو کیا ملے گا؟ جب انہوں نے حدیث سے روایت نہیں کی تو اس بارے میں بحث کرنا بیکار ہے۔ تو لہٰذا آپ اس کو ذہن کو اپنے ذہن میں رکھنے کی کوشش کریں۔ تو لہٰذا ائمہ اربعہ کی جو بات ہے، اگر وہ قرآن حدیث کے موافق آتی ہے تو ہم اس کو لے سکتے ہیں۔ اور ایک بات بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، یہاں اگر کوئی عالم خطبہ دینے آتا ہے، خطبے کے دوران قرآن و حدیث کی تشریح میں اگر وہ کسی عالم کا نام لے کر صحیح بات کہتا ہے تو امام کو بھی برا بلا مت کہو، اس لیے کہ بعض سلفی مسجدوں کے ممبر پر ہم نے خود ابن تیمیہ کا نام لیا تو بیٹھے والے مصلیوں نے نماز کے بعد کہا مولوی صاحب ابن تیمیہ کا نام مت لو، ابن تیمیہ کا نام لے کر اور
सलाफियत पर आन चाहिए तो उन्होंने उसका डिफेंस किया, उनका नाम ले लें या किसका नाम लेंगे। लिहाजा अहले हदीसों पर सोचना चाहिए कि इब्न तैमिया कौन थे, क्या बात बोल रहे इमाम साहब। देखो अगर किसी भी आलिम के बाद कुरान और हदीस से टकराती है तो आपको एतराज करने का हक है, लेकिन अगर किसी भी आलिम के बाद कुरान हदीस से नहीं टकराती उस पर अमल करना और उसकी बात को उसके नाम के साथ जिक्र करना, एक तो उसने उनकी खिदमत का एतराज भी और हमारे इल्म में बरकत का जरिया भी है, जैसा कि अल्लामा नववी कहते हैं। इसी तरह से मुतअज़्ज़िम की दावत के उसूल में उसूल ये है, वो कहते हैं हम शरीयत के खिलाफ कोई चीज़ नहीं करते। उनकी दावत के जो उसूल हैं, आप उनकी दावत के उसूल को पढ़कर देखो, जिंदगी में कभी उन्होंने शरीयत के खिलाफ कोई काम नहीं किया। इतनी फूंक फूंक कर कदम रखा अरब में, अगर हम उस माहौल को यहाँ करना चाहते हैं तो उस दावत को बारी करना होगा। मसलन देखिए कब्र परस्ती बहुत ज्यादा हिंदुस्तान में, अगर हम और आप बड़े बड़े सफर लेके या क्रेन लेके कब्रों को खोड़ने चले गए क्या होगा, खोल खोल हो जाएगा। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह ने जज़ीरतुल अरब से शिर्क को मिटाने के लिए ऐसा तरीका नहीं अपनाया, एक आदमी का खून भी नहीं बहाया तौहीद को जो है आम करने और शिर्क को मिटाने के लिए। ऐसी कोशिशें बहुत कम होती हैं दुनिया में। और खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखो, 8 हिजरी में 20 रमज़ान को जब मक्का फतह करने गए उस वक्त 360 बुत रखे हुए थे, आपने एक आदमी का भी खून नहीं बहाया। दुनिया में ऐसे इंकलाब बहुत कम आते हैं जो हिकमत के साथ मसलहत के साथ फूंक फूंक का कदम रख के इंसानी जान का एहतराम करके बर्बाद किए जाते हैं। मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने वही किया कि शरीयत के खिलाफ कोई चीज नहीं की और कहा दुनिया में जो भी शरीयत के खिलाफ काम करेगा हम उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। इनकी दावत के उसूल में से एक उसूल ये है। और उसी तरीके से उन्होंने ये कहा कि तासुब मत बरतो, तासुब मत बरतो, ना हमको तासुब बरतने का हक है ना उन लोगों को तासुब बरतने का, तासुब नहीं चाहिए। और हम तो ये कहते हैं आज मजहबी तासुब ने मसलकी तासुब ने उम्मत को पाट पाट करके रख दिया है। उम्मत आज मुख्तलिफ फिरकों में क्यों बटी है, इसलिए कि वो मसलकी तासुब का शिकार हो गई। और एक अहम बात इनकी दावत के उसूलों में से असल ये है, इन्होंने कहा हमारा अमीर है हम उसकी इताअत करते हैं। देखिए अरब में सल्तनत उस्मानिया के तुर्की दौर के हनफिया हुकूमत कर रहे थे, मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह दूसरे तरफ आले सऊद जिसकी तरफ सऊदिया करके कहा जाता है वो लोग आए। इन लोगों क्या किया, इन लोगों की इताअत की। उम्मत कैसा होता है, मस्जिद का जिम्मेदार है और इमाम, आप देखते हैं हमेशा इन दोनों की जंग होती रहती है, इमाम की जंग जिम्मेदारों से हमेशा। अगर उस मौजू पर बोलता है मस्जिद के जिम्मेदार बोलते हैं उस पर मौजू पर मत बोलो, ऐसा बहुत होता है। जब भी दोनों मिल जाते हैं तो दुनिया के सबसे बेहतरीन हैं, लेकिन जो मत लुड़ते हैं तो पूरा माशा बदत हो जाता है। मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने अगरचे इल्म था तजुर्बा था सब था, लेकिन बादशाहों को तौहीद परस्त बनाना इनका सबसे बड़ा कारनामा है। आले सऊद जो खानदान है इस खानदान को मुवहिद बनाने में इनकी बहुत बड़ी जो है कोशिश है। लिहाजा समता का मादा पैदा किया। और एक बात याद रखिया, उमूमन अहले हदीसों के बारे में कहा जाता है ये दूसरों को काफिर कहते हैं, ऐसी बात नहीं है। मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह अपने दावती उसूल में कहते हैं हम हर एक को काफिर करार नहीं देते, काफिर करार नहीं देते। और अगर हमने किसी को काफिर कहा, अगर वो काफिर नहीं है वो बद्दुआ लौटकर हमारे तरफ आएंगे, अहादीस में इतना कहा गया। लिहाजा हम आप लोग नसीहत करते हैं नमाज के छोटे छोटे मसाइल में अगर सामने वाला अगर आप ये बात ना माने उसके ऊपर कुफ्र का फतवा लगाना ये मनहज सलफ नहीं, और उसे सुने और उसे समझने की कोशिश करें। इसी तरीके से शेख की दावत के मराहिल हर अलग अलग काम किया है, पसीन का इलाका रियाज का मक्के मदीने का इलाका बहुत जगह काम किया इन्होंने। सबसे पहले जो है दावत के जो मराहिल थे हुरै मिला नामी जगह पैदा हुए था, दिरिया नाम जगह पैदा हुए हुरै मिला जगह थी, वहाँ अपनी दावत का आगाज़ किया। सबसे पहले क्या किया, जहाँ अपनी दावत का आगाज़ किया ना जाके मस्जिद में लोगों को इधर उधर काम नहीं किया, सबसे पहले वहाँ अमीर को दावत दी, जहाँ अमीर था उस अमीर को दावत दी कहा तुम जो है तौहीद परस्त बन जाओ, बन गए तौहीद परस्त। इसी तरीके से बहुत से लोगों को किया और वो कहा करते थे कि हमारा दावत का वही तरीका जो सलफ का तरीका है, दावत तबलीग का काम करें इस्लाह का काम है लेकिन तरीक़ेकार सही होना चाहिए।
आज मुसलमानों में आप देखें कुछ लोग दावत का काम कर रहे हैं, कुछ लोग इस्लाम का काम कर रहे हैं, कुछ लोग तबलीग का काम कर रहे हैं, लेकिन हमारा तरीका कैसे होना चाहिए जो नबियों का था, हमारा तरीका वो होना चाहिए जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह ने काम किया तो कहा हमारे इस्लाम का तबलीग का वही तरीका है जो अहले सुन्नत वल जमात का है। इसी तरीके से इस अपनी दावत के उसूल को बयान करते हुए एक जगह और कहते हैं कि हम तौहीद अस्माओ व सिफात में बहुत बारीक हैं। मालूम है तौहीद तीन किस्में होते हैं, एक तो तौहीद अस्माओ व सिफात, अल्लाह ताला के कुछ नाम हैं, अल्लाह ताला के कुछ सिफात हैं। लेकिन शायद आपको ये भी मालूम नहीं होगा हमारे पास कुरान छपता है, देखिए कुरान के शुरू में अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, कुरान के आखिरी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 99 नाम दिए दिए जाते हैं। इसका शरीयत हुक्म क्या है आप देखें, कुरान के शुरू में जो 99 नाम जिक्र किए जाते हैं वो सब सही नहीं, वो तिर्मिज़ी की रिवायत है। अल्लामा इब्ने हजर कहते हैं कि उसके अंदर 5 किस्म की इल्लतें, वो हदीस में जो नाम आए वो नाम में कुछ नाम ऐसे हैं जो रावी ने अपनी तरफ से बढ़ा दिए, जैसे अल-मुईन है, अल-मुही, अन-नाफ़िर, अब्बा, अर-रशीद, अल-मुअती, अल-मानिअ, ये सब नाम साबित नहीं। तो हम आपको बताते हैं कि किताब सुन्नत की रोशनी में इन सही नामों को अगर आप पढ़ना चाहते हैं, इब्ने हुसैन की किताब अल-कवाइदुल मुस्ला जिसमें उन्होंने 7 नामों को जमा किया है, तो अल्लाह ताला के नाम भी हैं, सिफात भी हैं, इस पर मुकम्मल तौर पर ईमान लाना चाहिए। ये अकीदे का बड़ा बारीक बात है, इसमें अक्सर लोगों को ठोकर लगती है। मोहतरम, इसी तरीके से शेर की दावत के ये उसूल थे जो हमने आपके सामने पेश किए। अब यहाँ आपके सामने आप ये पेश करेंगे शेर की दावत से लोगों को दुश्मनी क्यों होनी। दुनिया में कई लोग उठे, फना उठे, फना उठे, फना उठे, लेकिन इनकी दावत के दुश्मन क्यों हुए लोग, ये अहम सबब है, कई असबाब हैं। पहला सबब, शेर की दावत तौहीद दुश्मनी का पहला सबब ये है कि लोग अपने बाप की अंधी तकलीफ करते थे और वो अपने बाप दादा को छोड़ना नहीं चाहते थे। इन्ना वजदना अबाना अला उम्मतिन, वो कहना चाहते थे हम अपने बाप दादा को छोड़ने वाले नहीं। अब ये दावत लेकर उठे तो कितने नौजवानों को लगा हमारे बाप दादा ताबीज करते थे, हमारे दादा खरपरस थे, ये कहाँ से नई बात लेने के लिए आ गया। और यही तो हुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी, आप जब मक्के में दावत तौहीद लेकर उठे तो आपकी दावत तौहीद सरदारान कुरैश के नफ्सानी ख्वाहिशात के खिलाफ पड़ी, तब चलकर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावत तौहीद के दुश्मन हो गए। तो लिहाजा ये पहला सबब है, लोग अंधी तकलीफ को छोड़ना नहीं चाहते थे। आज हमारे शहरी और समाज में कितने नौजवान ऐसे हैं, अगर आप उनको दावत तौहीद देंगे तो क्या बोलते हैं मालूम, हमारे बाप दादा शिर्क में हैं, हमारे बाप दादा की वजह से हम छोड़ना नहीं चाहते। लिहाजा ये अंधी तकलीफ उम्मत को तौहीद से दूर कर रही है। इसी तरीके से मौलाना हाजरी, शेख की दावत तौहीद से दुश्मनी के असबाब में दूसरा बड़ा सबब, शेख की दावत पर इल्जाम लगाए गए। जब नबी दावत तौहीद लेकर उठा तो उसको क्या कहा गया, कहा तू जादूगर है, तू शायर है, तू साहिर है, पता नहीं तू मजनून है, सब कहा गया। वही अकीदे तौहीद लेकर मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह को गलियां दी जा रही है, बल्कि हम आगे कह सकते हैं जो सलफी दावत अकीदे तौहीद को लेकर उठी है उसको दुनिया में सबसे बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। अल्लाह जो है मौलाना असरारुल्लाह कासिमी रहिमहुल्लाह को अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, अभी वो एक बिहार में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, अखबार में सब लिखते रहते हैं, हिंदुस्तानी पार्लियामेंट में खड़े होकर एक आदमी ने कहा मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह दहशत गर्द था। उस वक्त मुसलमानों में से कोई आल हदीस नहीं था वहाँ, ये कासिमी देवबंदी मकतब में फिके थे, लेकिन जहन खुला था इनका, उठकर खड़े हो गए और कहा जिस आदमी ने मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह पर कीचड़ उछालना चाहा उस तरफ से डिफेंस किया। अब देखो हम सही दावत लेकर उठो कभी ऐसे होगा दुश्मनों से भी अल्लाह ताला जो है हमारी दावत की जो है डिफेंस के लिए अल्लाह ताला अपराध खड़ा करेगा। तो लिहाजा दावत आपकी मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की बहुत ज़्यादा उस पर इल्ज़ाम लगाए गए, कभी कहा गया कि 5वां इमाम है, कभी कहा गया कि ये खारिजी है, कभी किसी ने कहा कि ये नबूवत का दावा करता है, अऊज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक, कभी किसी ने कहा कि मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह एहतराम नहीं करते अइमा का, हम एहतराम करते हैं सबका लेकिन गुलू नहीं करते किसी में।
कहा कि ये वहां भी ऐसा दावत है जो कभी औलिया ने करामत को नहीं मानते, हम करामत को मानते हैं लेकिन सही दलील से मानते हैं। इसी तरीके से और एक बात है, शेख की दावत से दुश्मनी का और एक बड़ा सबब सियासी अवामिल और जंगे। आप देखें मोहम्मद वहाब रहमतुल्लाह जब उठे तो सल्तनत उस्मानिया का जमाना था, तुर्की मजहब का हनफी जमाना था, ये क्या हो गए तुर्की के पूरे लोग उनके दुश्मन हो गए। और आज भी हम आपको बताते हैं, उलमा लिखते हैं सलफी दावत के खिलाफ पूरे दुनिया में अगर सबसे ज्यादा लिखा बोला जाता है तो तुर्की है। ये बात आपको मानना होगा, तुर्की लिखा भी जाता है बोला भी जाता है, सलफी दावत के खिलाफ सबसे ज्यादा लिखा जाने वाला बोला जाने वाला उसके खिलाफ किताबों को प्रिंट करने वाला यह तुर्की हुकूमत है जो आज भी उसी में पड़ी हुई है। तो लिहाजा इस बात की तरफ भी आप तवज्जो देने की कोशिश करें। सियासी अवामिल बहुत होते हैं, आप देखते हैं सियासी अवामिल की वजह से इंसान बहुत तरक्की भी करता है और नीचे भी आ जाता है। लेकिन हमारे असलाफ कैसे थे, बड़े बड़े बादशाह आके उलमा को अपने सामने झुकाने की कोशिश करते हैं लेकिन उलमा यहाँ कभी नहीं झुके। हारून रशीद यहाँ का इमाम मालिक से कहा तुमने जो किताब लिखी है वो किताब को आप सारी दुनिया में नाफिज करना चाहेंगे, इमाम मालिक ना कहा मुझे पसंद नहीं। इमाम अहमद का भी वही हाल हुआ, अबू हनीफा का वही हाल हुआ, हमारे असलाफ ऐसे थे जो कभी बादशाहों के सामने झुकते न थे। यहाँ देखेंगे सियासी अवामिल के तौर पर ऐसी ऐसी बातें लिखी गई, हम एक फतवा देते हैं, फतवे का हवाला देते हैं आपको। अल्लामा रशीद रजा ये भी पहले गलत रास्ते पर जा रहे थे, बाद में इन्होंने तौबा कर ली, लेकिन जब ये इख्वान मुस्लिमीन से मुतालिक थे इन्होंने फतवा लिखा था। क्या लिखा था, कहा ये वहाबी हैं इनके बारे में लिखा, लेकिन जब तौबा कर लिया तो कहने लगे वहाबियत पर इल्ज़ाम लगाना ही गलत है, इसलिए कि दुनिया से शिर्क को मिटाना और तौहीद की जड़ों को मजबूत किया तो इसी सलफी दावत ने, लिहाजा मिस्र के अल्लामा रशीद रज़ा रहिमहुल्लाह ने मुकम्मल तौर पर ये किया। इसी तरीके से मोहम्मद हाजरीन शेख की दावत से दुश्मनी के और सबब में और एक सबब में एक सबब ये है, एक तरफ तो हुकूमत उनके खिलाफ हो गई, दूसरा ये किताबें लिखी, सामने अभी बताया क्या क्या किताब लिखा, सूफियों ने लिखा, राधियों ने लिखा, और आज भी ऐसी ऐसी किताबें लिखी जा रही हैं जिसमें यह मालूम होता है कि इसके दावत के खिलाफ मुकम्मल तौर पर ये किया गया। हिंदुस्तान में आप अगर देखना चाहें खुसूसन बिदअती तबका मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह को हर किस पसंद नहीं करता, क्यों, इसलिए कि इनकी दावत तौहीद इनकी किताबें और उनकी दावत के उसूल उनके नफ्सानी ख्वाहिशात से टकराते हैं, इस वास्ते पसंद नहीं करते। तो ये हुकूमतें आई तो शेख की दावत के मुखालिफ हो गए, किताबें लिखी गई, किताबों के नाम हम आपके सामने बयान नहीं कर सकते, बहरहाल कई लोगों ने किताब लिखी, सूफियों ने राबियों ने मुकम्मल तौर पर लिखने की कोशिश की। इसी तरीके से शेख की दावत के दुश्मनी के असबाब में जहालत भी है, जैसे कहा जाता है अन्नास वअदाउ लिमा जहिलु, इंसान इसको न जाने उसका दुश्मन हो जाता है। शेख की दावत क्या उसूल क्या, अगर हम नहीं जाने तो हम कैसे लोगों को बता सकते हैं कि इनकी दावत थी। इसी तरीके से मदरस हाजरीन शेख की दावत के उसूल के शेख की दावत के दुश्मन के असबाब में एक सबब यह है कि उलमा ने खुद किताबें लिखी, बस किताबों के हम आपको पढ़कर सुनाते हैं, सैयद अहमद दहलान और ख्वाजा सरहंदी अताउल्लाह ताहिर सुलमुल इब्राहिम अर्रावी ये वो लोग हैं जिन्होंने किताबें लिखी। और खुसूसन अगर एक नाम लो मिस्र में बड़े आलिम दीन थे जिनका नाम आता मोहम्मद अबू ज़ुहरा जो तारीख पढ़ाते थे, लेकिन उन्होंने भी सलफी दावत के खिलाफ किताबें लिखी। और मोहम्मद वहाब रहमतुल्लाह के बारे में बताया कि इन्होंने ख़वारिज और शिया के मसले को दुनिया में नौज़ुबिल्लाह आम किया। इसी तरीके से बाज़ उलमा तो ये कहते हैं कि शेख रहमतुल्लाह अलैह के दावत के खिलाफ 40 से ज्यादा किताबें लिखी गई अब तक दुनिया में, और सारी किताबें दुनिया में फैलाई जा रही हैं, और मजहबी तासुब भी है, और सबसे बड़ा दो सबब तौहीद से दुश्मनी, ये चीज ऐसी है जो उनकी दावत के खिलाफ लोगों को भड़काती है। और जो आदमी शैतान की इत्तबा करे शिर्क बिदअत खुराफात के अंकुरात में पड़ जाए वो भी आखिर मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की दावत को जो कैसे पसंद करेगा। मौजूद हाजरीन ये दावत उठी, ये दावत उठी, उठने के बाद सारी दुनिया में इन दावतों का मुकम्मल तौर पर असर हुआ। क्या क्या असर हुआ,
आप देखें हिंदुस्तान में क्या असर हुआ, हम आपको बताते हैं हिंदुस्तान में क्या असर हुआ। ये सलफ की दावत वहां उठी, हिंदुस्तान में बड़ा असर हुआ उलमा पे। क्या क्या हुआ आप जानते हैं, मुंबई में मौलाना मुख्तार अहमद नदवी रहीमुल्लाह की एक किताब को शाया करें अदारुस सलफिया, ये मकतबा कायम किया गया। ये मकतबा कब कायम हुआ, उनकी दावतों से मुतासिर होकर कायम किया गया। और इसी तरीके से मिस्र में भी हुआ, और मिस्र में हुआ तो मजल्लतुल मनाल 20 जिल्दों में आई, जिसमें शेख के सलफी दावत के उसूल के बारे में मुकम्मल तौर बताया गया। अकीदे की तासीर, अल्लाह की तौफीक, इल्म और मनहज की सलामती, सबर और सब्र, ये वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से मुकम्मल तौर पर हमें जो है चीज़ें हासिल होती हैं। शेख की जो दावती उसूल हैं उन तमाम को बयान करने के बाद आज की इस आखिरी सेशन में हम आपको बताएंगे इनकी ज़िंदगी से हमें क्या मिलता है। समझिए, हमारे पूरे वर्कशॉप का पूरा खुलासा इसी में है। क्या मिलता है, सबसे पहले हमें यह बात मालूम होती है कि हम तौहीद अपने बाप दादा को हमने पाया है, हम खुद इस ज़माने में तौहीद का इल्म हासिल करें, यह बड़ा अहम। हम अहले हदीसों को मालूम होना चाहिए तौहीद क्या, तौहीद की 3 किस्में क्या, तौहीद की शर्तें क्या, हम नहीं जानते। हर अहले हदीस, अगर आप में से किसी को उठा कर पढ़ाया जाए तौहीद की तारीफ करो, तारीफ करना इतना इल्म हासिल करो। आज के अहले हदीस नौजवान होने के नाते इंटरनेट से इल्म हासिल करते हैं, ये गलत तो है। आप लोगों से इल्म हासिल करो, इन जैसे दुरूस में शरीक होकर अपने दिमाग को सही करो। तो लिहाजा तौहीद का इल्म हासिल करने का हुक्म अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया, कहा फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, कहा तौहीद का इल्म हासिल करो। बुखारी में बाप आता कहा तौहीद का इल्म सबसे अहम इल्म है, और तौहीद का इल्म दुनिया के सारे उलूम में अफजल है। आप MBBS पढ़ लो, डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, ये चीज तो तुम्हें दुनिया में काम आएगी, लेकिन अकीदे का इल्म हासिल करोगे उसका बड़ा फायदा यह होगा कि तुम अपने रब के करीब हो जाओगे। ये अकीदे का इल्म बहुत अफजल इल्म है, अल्लाह ताला ने इसका हुक्म दिया। और आज मुस्लिम तहकीकात में सबसे बढ़ के ये है कि हमारे अंदर दावत तो है लेकिन दावत का सही मनहज नहीं है। अल्लाह कहता है कुल हादी सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरतिन, बसीरतिन का मतलब इल्म। जब आपको मालूम है अकीदा क्या है, अकीदे के तकाजे क्या हैं, तब तक लोगों को आप दावत दे सकते हैं। अब नौजवान सलफी नौजवान अकीदे तो ही नहीं जानते, उसकी तारीफ नहीं जानते, उसकी किस्में नहीं जानते, हमारा ये अकीदे तो ही हमारे से निकल कर बाहर कहाँ से जाएगा, सोचने की बात है। अकीदे तो ही इल्म हासिल करो और उसके बाद उसकी तरफ ये करो। अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं एक जगह, दावत का काम करने वालों को 3 चीज़ें अपने अंदर रखना चाहिए। क्या क्या, सबसे पहले इल्म होना, मारूफ क्या जानो, मुनकर क्या जानो। इसी तरीके से और एक चीज़ है सब्र। सलफी दावत के उसूल में से उसूल ये है कि अगर तुम तौहीद की तरफ देने दावत देने जाओगे, बड़ी बड़ी रुकावटों का सामना करना पड़ेगा। नमाज की तरफ बुलाने वाले, खिदमत खल्क की तरफ बुलाने वालों को परेशानियों का सामना नहीं है। अकीदे तौहीद की तरफ दावत देने वालों के लिए चैलेंजेस आएंगे। अल्लाह कहता है वलकद कुज्जिबत रुसुलुन मिन क़ब्लिक फ़सबरु, यहाँ देखिए सूरह अनआम की आयत में हर नबी अपनी अपनी कौम में दावत तौहीद लेकर उठा, सारे दुश्मन हो गए, तमाम नबियों ने सब्र किया। लिहाजा ये अहले हदीस और अपने आप को सलफी कहने वालों को भी सब्र से काम लेना चाहिए। हमारे खिलाफ कभी काम उठेगा, हमारे नाम के खिलाफ उठेगा, हमारे दावत के खिलाफ उठेगा, सब्र का दामन थामे बगैर इस तौहीद को हम दूसरे हरगिज नहीं पहुंचा सकते। सब्र इस्तिकामत, इसीलिए मक्की दौर की दावतों में 80 सूरतियां आई। इन सूरतों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बार बार कहा गया वस्बिर फसबर जमीला, कभी कहा फसबिर अला मा यकुलून, कभी कहा फसबिर कमा सबर उलुल अज़्म, कभी कहा फसबिर लिहुक्मि रब्बी वला तकुन मसाहिब अलहूत। इसीलिए हसन बसरी रहिमहुल्लाह कहा करते थे मैंने रमजान में कुरान पढ़ा तो मैंने कुरान में सब्र को नबुव्वत से ज्यादा जगह पाया। अल्लाह ताला ने सब्र का इस तज़किरा किया। लिहाजा दावत तौहीद दूसरों तक पहुंचाते हुए सब्र करना, और एक बात अपने ज़हनों में रखिए, ये सलफी दावत दूसरों तक पहुंचाते हुए नरमी का इस्तेमाल करना होगा। नरमी के बगैर कोई काम नहीं होता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए सामने आयशा भी है, यहूदी आए और आकर कहा
आयशा कौन कहती या रसूल अल्लाह आप खामोश बैठे हैं, मेरे सामने ये लोग आपको मौत की बददुआ दे रहे हैं। आयशा ने कहा तुम भी मर जाओ। अल्लाह के नबी ने कहा आयशा नरमी से काम लो। देखो यहूदी हमारे लिए उम्मत मुस्लिमा के लिए सबसे बड़े दुश्मन। अगर हमारे मुसलमान भाइयों से अगर कोई किसी का अकीदा बिगड़ा हुआ है, अगर आप उसके साथ सख्ती से निपटेंगे तो नाम नहीं बनेगा। हमारे सख्ती मुखालिफ दो तरीके के, एक तरफ वो हैं जिन पर ईमाने के बावजूद भी जिद है, उनको समझाना मुश्किल, उनके उनकी रद अल्लाह के हवाले है। मगर जो जहालत में पड़े हुए लोग, शिर्क में पड़े हुए हैं, जिनके पास इल्म नहीं है, नरमी के साथ समझाना होगा। अल्लाह के नबी के ज़माने में ऐसे होता था, गुनाह कबीरा के बारे में सवाल करने वाले को अल्लाह के नबी इतना करीब बुलाते, अपने जानों से जानों लगाते और अपना हाथ उसके जानों पर रख देते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना मुश्किलाना बर्ताव करते। हम आपको बताना चाहते हैं कि हमारी जो चीज है वो मुकम्मल तौर पर अकीदे तौहीद का इल्म सबसे पहले हमारे ऊपर होना चाहिए। और एक चीज है कि हम जब दावत पेश करें लोगों के सामने, सबसे पहले अकीदा तौहीद पेश करें, नमाज रोजा ज़कात हज बात की थी। हजरत मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन पे आके जाकर हमसे सबसे पहले जाके उनका अकीदा दुरुस्त करो, जब तौहीद मरस बन जाए तो नमाज का हुक्म दो, पक्के नमाजी बन जाए तो ज़कात का हुक्म दो। आज अगर कोई नौ मुस्लिम इस्लाम कबूल करता है, सबसे पहले उसके सामने हटाओ ये सब, हटा के सबसे पहले उसका तौहीद परस बनाओ। तौहीद परस बनाने के बाद किताब सुन्नत की रोशनी में जिंदगी गुजारने की उसे मुकम्मल तौर पर तहलील तल्खीन करो। इसी तरीके से मौलाना हाजरीन इनकी दावती कोशिशों में हमें और एक सबक मिलता है, वो ये कि हमें मुकम्मल तौर पर इस राह में सब्र करना, जैसे हमने कहा। और एक बात है, इनकी दावती कोशिशों से और एक हमें सबक मिलता है, वो ये तौहीद की पुख्तगी। देखिए सुनिए, तौहीद की पुख्तगी ऐसे ही नहीं आ जाती। तौहीद की पुख्तगी आती कहाँ से है? जब बंदा शिर्क से बेजारगी का इजहार करता है। हम और आप सलफी घराने में पैदा हुए, अपने आप को अहले हदीस बोल ली, समझो हमारे तौहीद आधी छुली है। दुनिया में जितने गैरुल्लाह हैं और गलत रास्ते हैं, उन तमाम से जब तक बरात का इजहार नहीं करते, हम पक्के मोमिन नहीं हो सकते, हमारा तौहीद कम्प्लीट नहीं होता। जैसे इब्राहिम अलैहि सलाम को देखो, अपने कौम को समझाते हैं, ये सूरज ये चांद ये सितारे मेरे मामूल नहीं बन सकते। आखिर में क्या कहते हैं? इन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून, मैं बेजार हूं जिससे तुम शिर्क कर रहे हो। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह काफिरून उतरी, उसका शान नुज़ूल क्या था? आकर कहा कुफ्फारे कुरैश ने, एक साल आप हमारे माबूदों की इबादत करो, हम एक साल आपके माबूदों की इबादत करते हैं। दुनिया में काफिरों से मामला में साथ दे सकते, लेकिन दीन के मामले में, अकल के मामले में साथ नहीं दे सकते। और ये सूरत इतनी अहमियत के हामिल है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन किन नमाजों में पढ़ते थे, इस पर भी गौर करो। क्यों पढ़ते थे ये सूरत? अकीदे तौहीद को पुख्ता करने के लिए पढ़ते थे। कब कब पढ़ते थे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर की सुन्नत में पढ़ते थे, मगरिब की सुन्नत में पढ़ते थे, तहज्जुद की वो वितर की आखिरी रकात में पढ़ते थे, वो वितर की दूसरी रकात में पढ़ते थे, इसी तरीके से तवाफ की दो रकातों में पढ़ते थे। और अल्लाह के नबी ने एक सहाबी से कहा था, सोते वक्त इस सूरत को पढ़कर सो जाओ, अल्लाह ताला तुम्हारे शिर्क से हिफाजत करेगा। कितनी अहम बात है। यहाँ तो आप ये सूरत को मामूली मत समझो, ये सूरत हमें बताती है कि काफिरों के साथ अकीदे और दीन के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, कोई मुसालहत नहीं होगी। इसी तरीके से मेरे हाजरीन इनकी जिंदगी से और एक हमें बात मिलती है कि हमें और एक अहम बात देखिए, हमें दुनिया में दावत तौहीद का काम करना है, सिर्फ माशरे में मामूली लोगों को नहीं, बादशाह को भी तौहीद पर बनाना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बादशाहों को खुदूत लिखे, किन किन बादशाहों को खुदूत लिखे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौ बादशाहों का नाम आता है। ये अलग बात है कि किसी ने जवाब नहीं दिया और कोई तौहीद पर बना बोले, लिहाजा हम क्या करें? तौहीद की दावत बादशाहों को दें। देखो मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह का बड़ा कारनामा यह है कि उन्होंने आले सऊद को तौहीद परस बनाया। फायदा क्या हुआ? दो फायदे हुए। एक फायदा तो ये हुआ कि आज तक वही तौहीद की जो है जड़ें आज तक मजबूत हैं। दूसरा क्या फायदा हुआ? फर्ज कीजिए अगर मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब
हाथ में अगर गुड़ गुड़ लेकर कुछ भी लेकर किसी की खबर को खोलने जाते तो बड़ा फितना हो जाता है। उन्होंने क्या किया, मन आमीन को मन कर अगर तुम में से कोई मुनकर को लेके कुव्वत के बल बोते पर अगर मुनकर को हटाए तो ये शायद इन बादशाहों को साथ में लेकर पूरे जज़ीरतुल अरब की खबरों को इन्होंने फोड़ा था। लिहाजा ये तौहीद परस बादशाहों को बनाना चाहिए, और खुसूसन मुल्क हिंदुस्तान में हम रहते हैं तो यहाँ की सियासत में जो मुसलमान हैं उनकी भी इस्लाह की कोशिश करो, इसलिए कि ये लोग सियासत में होते हुए अपने मजहब को बेच देते हैं, उनकी अकीदे की इस्लाह की मुकम्मल तौर पर कोशिश करो। और बात यह है हम दावत का काम करें, दावत का एक काम करते हुए हमें माहौल का लिहाज रखना होगा। अरब में काम किया, खून नहीं बहाया, जंगें नहीं हुई, यह खून नहीं बहना, जंगों का नहीं होना, मुखालिफ हज़ार हमारे ऊपर आके पड़ गए लेकिन कभी अखलाक के दायरे से नहीं निकले। अल्लाह कहता है उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा, हिकमत से काम करो। हिकमत का मतलब ये नहीं कि मुस्लिम बन के बैठ जाओ, नहीं, अगर आप काम कर रहे हैं, काम करने की वजह से माशरे में खून खराबा हो रहा है, फसाद हो रहा है, मुसलमान आपस में टोलियों में बट रहे हैं, बटने ना दो, खून खराबा मत करो और जो दुश्मनी नफरतें पैदा मत करो, बल्कि ऐसे अंदाज से काम करो कि अल्लाह ताला दुश्मनों में हमारे काम की तारीफ करने वाला उठाकर खड़ा कर दे, इस तरीके से काम करने की कोशिश करो। लिहाजा हर मिला दिलिया हर जगह इन्होंने मुकम्मल तौर पर अलग अलग काम किया। एक मोटी मिसाल देते हैं, एक मरतबा ये हर मिला में थे, कुछ लोगों को देखा बीड़ी पी रहे, वहाँ जाकर इतने अच्छे अंदाज से काम किया, नौजवानों को समझाया तुम्हारी नौजवानी इस्लाम के साथ बदलने में लगी तो कितनी अच्छी होगी, इस तरीके से हर जगह मुकम्मल तौर पर यह किया। इसी तरीके से मोहम्मद हाजरीन हमी दावत का काम करते हुए और एक बात मिलती है, वो क्या है, हमें मुख्तलिफ मिसाल मुख्तलिफ मजालात में मुख्तलिफ वसाइल को ये करना चाहिए। अब देखें आप मोहम्मद अब्दुल्वहाब रहमतुल्लाहि अलैह एक जगह मुफस्सिर भी थे, मुहदीस भी थे, दाई भी थे, ये भी थे, उन्होंने किताब अगर लिखना चाहते थे हदीस की बड़ी किताब लिख सकते थे, लेकिन किताब तो वहीं लिखी, किताब तो ही लिखी, उसके दो सबक बयान किए जाते हैं। एक सबक तो ये है उस जमाने में शिर्क बहुत था, किताब तौहीद लेकर लोगों को बताया कि तौहीद क्या होती है। बाज़ उलमा ये कहते हैं कि बसरे में थे, ये बसरा गए थे मोहम्मद अब्दुल्वहाब रहमतुल्लाह ने, वहाँ के लोगों ने पूछा अकीदे तौहीद क्या है, तो एक किताब लिखकर बताई अकीदे तौहीद है, या अकीदे तौहीद से मुतालिक किताब जो तौहीद है ना, अब तक उसकी तकरीबन 20 शुरूआत आ चुकी है, दुनिया की हज़ारों जबानों में उसका तर्जुमा हो चुका है, और ये किताब सऊदी अरब के मदारिस में पढ़ाई जाती है। अगर हम आपसे ये कहें तो गलत काम, ये था याद कराई जाती पूरी, अल्हम्दुलिल्लाह उतनी अच्छी आपकी तरह किताब तौहीद है। इसी तरीके से वो हाज़रीन ये बात भी याद रखिए आप, अगर हम मुआशरे में दावत तौहीद का काम करना चाहते हैं हमें उखुव्वत ईमानी का भी पास लिहाज रखना होगा, और सब और दीन अल्लाह ताला हमारे गालिब करेगा। देखो तौहीद को अपना लो, अमल सालेह इबादत शिर्क ना करो, ये चार चीज़ें ऐसी हैं अल्लाह ताला इसके ज़रिए हमें खिलाफत देगा। जैसे हुआ आज भी हम देखते हैं मोहम्मद अब्दुल्वहाब रहमतुल्लाहि अलैह की कोशिशों से कितना बड़ा नतीजा हुआ कि आज भी जज़ीरतुल अरब अपनी दावती इस्लाही तरबियती और इल्मी कोशिशों से सारे दुनिया में मशहूर है। अगर हम आप ये कहें तो ये भी गलत नहीं होगा, सऊदी अरब इल्म पर सालाना उतना खर्च करता है जितना अमेरिका का सालाना बजट उतना करता है, और खुसूसन सऊदी अरब के जामियात के फारिगीन में जामिया इस्लामिया का एक अपना अनोखा मकाम, वहाँ से फारिग होने वाले लोग हिंदुस्तान के कोने कोने में जाकर तौहीद का काम कर रहे हैं और मुकम्मल तौर पर जो है शिर्क का ये कर रहे हैं। इसी तरीके से और एक चीज़ है, वो ये है दावत तौहीद का काम करते हुए हमें इस्तेमाईयत की तरफ भी तवज्जो देना चाहिए, और हमें बादशाहों को जिम्मेदारों को साथ लेते हुए काम करना चाहिए। उमूमन क्या होता है, समझिए मैं कालिम दीन काम करना चाहता हूँ लेकिन मस्जिद के जिम्मेदारों के साथ या अपने अमीर वगैरह को साथ में लेकर काम करो तो जितना फ़ायदा होगा मेरे इंफरादी कोशिशों में नहीं होगा। अगर मोहम्मद अब्दुल्वहाब रहमतुल्लाहि अलैह चाहते बादशाहों को एक तरफ रख के अपने इल्मी बरतरी के बलबूते पर काम कर सकते थे, लेकिन उनको तौहीद परस्त बना के उनको साथ में लिया तो अल्हम्दुलिल्लाह काम करने का मौका मिला। मलिक अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह लिखते हैं, मैंने अपनी हुकूमत की इस बुनियाद अकीदे तौहीद पर रखी है, इन
انشاءاللہ یہ میری اولاد میں بھی انشاءاللہ قیامت قائم رہے. یہ ملک عبدالعزیز رحمہ اللہ کا بیان ہے. اسی طریقے سے ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ اگر آپ اصلاح معاشرے میں توحید کو اپنا لیں گے نا, ساری خوبی ہم کو آ جائیں گے. عقیدہ توحید لوگوں میں درست کرو, نمازی بن جائیں گے. عقیدہ توحید درست کرو, خدمت خلق آ جائے گا. بل ہم یہ کہہ سکتے ہیں ہمارے دنیا میں جو بھی خیرات برکات جو بھی بھلائی ہے وہ ہمارے اندر آ جائے گی. لیکن آج مسلم تحریک اور تنظیموں کی سب سے بڑی پریشانی ہے کہ ان کے اندر جذبہ ہے لیکن اپنے جذبے کو صحیح رخ نہیں دے پا رہے. لہٰذا عقیدہ توحید کو مقدم کر کے جیسے ہر نبی نے کامیابی پائی, اسی طریقے سے محمد عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی مکمل طور پر کامیابی پائی. بہرحال یہی اپنے اجلاس کو سمیٹتے ہیں. خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں ہر 100 سال میں مجدد کو بھیجتا ہے. مجددین کی تاریخ میں محمد ابن عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ کا شمار ہوتا ہے. ہم نے آپ کے سامنے بتایا کہ بنو تمیم قبیلے سے ان کا تعلق ہے اور تقریباً جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ان کا نسب مل جاتا ہے. انہوں نے تمام نبیوں کی طرح عقیدہ توحید کا سفر مقدم کیا. عرب میں بڑی حکمت کے ساتھ خون خرابے کے بغیر امت کو گروہ میں بانٹے بغیر دعوت کا کام کیا, اللہ نے کامیابی دی. مگر اسی زمانے میں کتنے لوگ ایسے تھے جو عجیب و غریب جو ہے تحریک لے کر اٹھے لیکن سب ناکام ہو گئے. اگر آج کے زمانے میں بھی ہم معاشرے میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبیوں کے بعد, صحابہ کے بعد, سلف صالحین کے بعد انہی جیسے مجدد کو بنا کر جو ہے کام کرنا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دعوت توحید کو معاشرے میں عام کرے, توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں توحید کا علم حاصل کرنے والا بنائے. پروردگار نبیوں نے, صحابہ نے, رسولوں نے اور مجددین نے جس نہج پر کام کیا اسی نہج پر ہمیں کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.